हेलो गाइस, नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो हम जा रहे हैं अभी पीछे का टायर डालाने। आपको पहले ब्लॉग में दिखा रहेगा कि पीछे का टायर पूरा गया है। अभी आपको आगे भी जाके दिखाऊंगा मैं। चलो नया टायर डाल के आएंगे गाड़ी में। गाइस हम लोग तो आ चुके हैं अभी टायर की दुकान में, इधर बाफाना सीएट। तो ये टायर देख सकते हो, टायर की हालत पूरा टकला हो गया। तो 130 का भी दिखा और 150 का भी दिखा। ये 130 का है, ये 130 का, ये 130 का है देखो। और ये 140 का, 140 का है। ये बहुत बड़ा लग रहा है, ये उससे भी बड़ा लग रहा है। 140 एवरेज में कुछ फर्क नहीं पड़ेगा ना। लगाए हो ना। 150 का है वो। 150 140। कौन सा 150 है वो? अभी तो 140 बोल रहे थे तू। हाँ 140, एक साइज कम लेना था मैं अभी फिलहाल तो। वन 40 का टायर है, 150 का है ना। देखो चेक करो, 150 है। 150, ये देखो 70। ये देखो 150 70 R 17। वो 140 है, 147। ये बड़ा है ना, एक साइज बड़ा है। वो डाल दो फिर 40 का। 140 हो जाएगा ना, 70 हो जाएगा। हाँ। तो चलो गाइस, ये टायर डालेंगे, 140 का डालेंगे। ये मजबूत दिखेगा अभी तुमको। मजबूत नहीं चाहिए अभी फिलहाल, तो मेरे को एवरेज चाहिए, पैसा कम मिल रहा है। हाँ आगे का टायर चेक कर रहे हो भाई। आगे का 2300 रुपये का है। 2300 आगे का टायर। तो अंकल ने काम चालू कर दिया, इधर घूम रहा है इधर से। मगर आगे का टायर अच्छा है ना भैया? हाँ इतना जरूरत नहीं पड़ता आगे का, ऐसा चलता है। पीछे का ही खराब होता जल्दी। डालना पड़ेगा, थोड़ी दिन के बाद डाल देना। थोड़ा दिन के बाद मतलब एक ज़्यादा महीने लंबा कहीं जाना रहेगा ना तो डाल देना। एक महीने के बाद डाल मैं तो लंबा जाता रहता हूँ, हाँ तो डाल के जाने। तो उसमें प्राइस कम कर दो। मैं आपको यूट्यूब पे वीडियो डालने वाला हूँ, तो आपके पास आएगा। मैंने डाला हुआ है, गूगल पे डाला हुआ है। किस पे? गूगल पे। गूगल पे नहीं यार, गूगल पे कैसे? जिसको आना रहता है वो गूगल पे डाल के आता है, और जो वीडियो देखता है ना वो खुद चला आता है। हमारे इधर स्टार्ट उसमें क्या है, उसको पर कर दो, आगे का भी टायर डाल दो कम में। हाँ? बोलते हैं क्या, कुछ कम कर लो, आगे का भी टायर डाल दो साथ में, है ना? क्या बोलते? बोल। आ जाओ गोला खाने के। टायर कितनी मोटा होता है भाई। इतना बड़ा टायर लग रहा है, देखो भाई 130। भाई बड़ा लग रहा है मेरे को तो ये। ये कैसा मालूम है, ये हाइट में बड़ा नहीं, ऐसा बड़ा है। हाँ वैसा बड़ा है ये हाइट में तुम्हारा बड़ा है ऐसा। ये गोल है ना पूरा। हाँ, ये तुम्हारा जो गाड़ी है ना, तुम रास्ता में पकड़ के रखेगा, स्लिप नहीं होएगा। काल तो पंचर हो गया ना, हम जाते दुकान पे आओ। हाँ, जाओ आराम से। क्या है सलवा निकल गया है भैया का।
देखो गाइस टायर निकल रहा है मशीन से। रिंग पेंट कौन अच्छा करता है? कलर हाँ अपना एकदम नहीं है कलर। वसई वसई में रहेगा। शोरूम में डालूंगा, देखूंगा, चेक करूंगा शोरूम में। घटिया टायर क्या है उसके अंदर? पत्थर है? नहीं, मिट्टी। हाँ चांगला आहे टायर। देखो क्या क्या निकल रहा है इसमें से। देखो पूरा खराब हो गया टायर ये। रिंग का साफ सफाई चालू है। क्या होता है इससे? तेल लगा जा रहा है इधर, तो टायर सही से देखे उसके लिए। चलो टायर देखने की बारी। बहुत मशक्कत करने लग रहा है इसका। बैठ गया। फाइनली बैठ गया टायर।
तेरा पापा का वीडियो यूट्यूब पे डालूंगा अभी मैं। तो गाइस टायर बैठ गया, अभी लीक चेक कर रहे साइड से। लीक तो नहीं है, चलो साबुन सा पानी। साबणाचंच पाणी माहिती. तो ये है, और ये चेंज पॉकेट मैंने गए महीने में ही डाला था। सर डाला। तो गाइस ये टायर बैठ चुका है, अभी मैं टेस्ट ड्राइव भी करके आया, मस्त पिकअप अच्छा है। चलो 3400। लोग परेला में आ चुके हैं और केक लेने के लिए। मम्मी ने केक लिया, कौन सा वाइन केक 440 1 kg। ये कोकोनट बिस्किट दे दो। कोकोनट बिस्किट जो मेरे को पसंद है। और क्या लेगी? तो अभी मम्मी क्रिसमस ट्री लेने वाली है। मम्मी बोली ये कितना 200। ये 200 का है, और ये 4000 का है। 4000 का इतना बड़ा है। मम्मी के हाइट की इतना ही है बराबर। और ये 400 का है। 400 का। इसको सजाना पड़ेगा, ये लाइट्स लगाएगा तो भी चलेगा। यही बराबर है। हाँ हे गिफ्ट। अरे विशाल फोन ठेवून. अरे ये वाला ले लो 200 का। तो चलो 200 का मम्मी ने ले लिया ना। ये कम नहीं हो जाएगा क्या? 100 का है। 100 का है, पहले कम करके 400 का ये बराबर है। 320 का है, मैं कम करके 280 बता। 280 ये 2500 2500। सिल्वर में 70। ये गिफ्ट। हाँ कैसा ना। और ये ग्रीन का ये कितना? और वो एक बचा है। कौन सा वाला? ये ग्रीन का। मम्मी ये बराबर है। वो भी 2500 का। 2500। छोटा वाला। ओके। हे भारी वाटते मग त्याच्यापेक्षा। और स्टार जो चॉकलेट स्टार नको, काय कसलं पाहिजे? नको रे. आहे ना आपल्याकडे का? मला दिसला दिसला. तो ये गाड़ी नया टायर डाला अपन ने, सेम पहले के जैसे ही है। जैसे पहले था वैसे ही है। तो गाड़ी लगाया इधर। तो चलो जाएंगे अपन घर पे जाके मिलता हूँ। चलो तो गाइस हम लोग घर पे आके इधर बिरयानी खाने बैठ गए हैं। शालीमार का बिरयानी है, तंदूरी बिरयानी। टेस्टी है। और ये जेठालाल देख के बिरयानी खा रही है, तो हम फटाफट खाएंगे और अपन को काम भी है। क्रिसमस ईव है तो हम फैमिली, विश्वनाथ मेरा बेटा, मैं, उनकी मम्मी, तुमको पता है तो विश्वनाथ तेरा बेटा है। पिताजी, हम लोग क्रिसमस ईव मना रहे हैं
blessings to all. वाह क्या बिरयानी, आजा खाओ। ये हमें खाने के बाद मिलता हो। तो गाइस हो गया है हम लोग का क्रिसमस ट्री सजा के, मम्मी ने और हम लोग दोनों ने सजाया। कैसा लग रहा है कमेंट कर लो। एक नंबर लग रहा है, इंस्टा पे फोटो डाल दूंगा, देख लो।